برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين اعلی حضرت امام اہل سنت شاہ امام احمد رضا خان فاضل عجم و عرب میلاد النبی علیہ السلام پر یوں عرض کرتے ہیں، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے۔ اور فرماتے ہیں میرے اعلی حضرت، خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا، خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، دوستو بزرگوں، نوجوان شفیق ساتھیوں، آئیے حسب دستور کچھ سننے اور سنانے سے پہلے ہم اور آپ سب مل کر آقا انعامدار مدنی تاجدار جناب احمد مختار جگر گوشہ عبداللہ نور من نور اللہ، آمنہ کے لعل ارواح نفیدہ جناب احمد مشتبہ محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں حدیث درود و سلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ پڑھیے باوز بلند درود شریف، اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ۔ اس ماہ مبارک کا آغاز ہو چکا کہ جس کا انتظار ہر عاشق بڑی بے صبری کے ساتھ کر رہا تھا۔ یہ ماہ مقدس ماہ ربیع النور شریف ہے، یہ ماہ مقدس ماہ ربیع الاول شریف ہے۔ یہاں پر میں اصلاح کے طور پر یہ بتانا چاہوں گا کہ بہت سارے حضرات اس ماہ مبارک کو بارافات کہتے ہیں، یہ ہرگز جائز نہیں ہے کہنا، اس سے بچیں۔ اور جب کہیں تو کہیں یہ مہینہ ربیع النور شریف کا مہینہ ہے، ربیع الاول شریف کا مہینہ ہے، نہ بارافات کہیں نہ بارافات کہنے والے سے آپ اصلاح کر دیں کہ آئندہ کبھی بھی آپ اس ماہ کو بارافات کا مہینہ نہ کہیں۔ حضرات محترم، ہم نبی کی وفات نہیں میلاد مناتے ہیں، ہم نبی کی وفات نہیں میلاد مناتے ہیں۔ خود نبی نے فرمایا کہ اپنے کسی عزیز کے انتقال پر تین دن کا غم مناؤ، اس سے زیادہ نہیں۔ تو اس حدیث پاک کی روشنی میں بھی یہ بات بالکل صاف ہو گئی کہ سرکار کو پردہ کیے ہوئے تین دن نہیں ہوئے جو ہم غم منائیں، صدیاں گزر گئیں، اور پھر وہ موت بھی ایسی موت، اے ہائے ہائے، کہ انبیاء کو بھی موت آنی ہے، اتنی کی فقط وہ آنی ہے۔ ایک لمحے کے لیے موت کا مزہ چکایا گیا اور پھر میرے آقا اپنی قبر انور میں زندہ ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دوستو اور بزرگو، تو الحمدللہ ثم الحمدللہ،
अहले सुन्नत व जमात ना वफातुन नबी की कायल है, ना वफातुन नबी मनाती है, ना वफातुन नबी मनाने का हम मिजाज रखते हैं, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत व जमात हैं और हमारे नजदीक नबी का आना मीलाद है और नबी का जाना मेराज है। नबी का आना मीलाद है और नबी का जाना मेराज है, और अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत मीलाद वाले भी हैं, मेराज वाले भी हैं। तो हजरात मोहतरम, नबी की मिलाद मनाते जाओ, नबी की मिलाद अंबिया ने मनाई, खुद रसूलुल्लाह ने मनाई, सहाबा इकराम ने मनाई, ताबईन तबा ताबईन ने मनाई, औलियाए कामिलीन ने मनाई, सलफे सालिहीन ने मनाई। वो सिलसिला चला आ रहा है और यूं ही चलता रहेगा। रोकने वाले बहुत कोशिशें कर लिए, यहां तक के नबी की मीलाद को माज़अल्लाह कन्हैया का जो है पैदाइश का दिन मनाने के बराबर बताया गया, जन्माष्टमी मनाने के बराबर बताया गया। अस्तग़फिरुल्लाह माज़अल्लाह। हजरात मुहतरम, कोशिशें करने वाले लाख कोशिश किए लेकिन क्या हुआ, सुनो आला हजरत की जबान में, मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे आधा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। बुजुर्गों और दोस्तों, ये दलील के नाम पर लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। दलील कहां है जी, दलील कहां है? हमारे उलमा दलील दे देकर थक गए। सूरह आले इमरान की आयत पेश की, सूरह यूनुस की आयत पेश की, सूरह वद्दुहा की आयत पेश की, कुरान शरीफ में बारहा हमने आयतें पेश करके उनको बताने की कोशिश की कि ये मिलाद है, ये नबी की मिलाद की दलील है। कि कभी हमने कहा कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, पढ़ो अल्लाह फरमा रहा है, तहकीक के आ गया अल्लाह की तरफ से नूर और रोशन किताब। माना इन्होंने नहीं माना, कहां से मानेंगे? हक को कबूल करने के जो जराए हैं वो आंख और कान हैं, आंख और कान हैं। जब आंख और कान के जरिए हक दाखिल होता है तो वो दिल में समाता है। अल्लाह ने इन सारे रास्तों पर मोहर लगा दी है। खत्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समिहिम व अला अबसारिहिम, अल्लाह ने मोहर लगा दी है। तो ना ये हक देख पा रहे हैं, ना हक को समझ पा रहे हैं, ना कबूल कर पा रहे हैं। बारहा दलील दी हमने, बारहा दलील दी, लेकिन कभी इनके पल्ले नहीं पड़ी। आज इस दलील और मदलूल का हम परमानेंटली सोल्यूशन निकाल दें, उसका हमेशा के लिए दरवाजा बंद कर दें। उनसे कहो ऐ दया बना, ऐ मिलादुन नबी के खिलाफ बोलने वालों, मिलादुन नबी के खिलाफ जाने वालों, तुमको लगता है कि नबी की मिलाद मनाने के लिए दलील नहीं है? तो चलो एक लम्हे के लिए तुम्हारी बात मान ली जाए, लेकिन मुझे यह बताओ क्या तुम्हारा काम सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर सुबह तक जो होता है, क्या वो दलील के साथ होता है? हजरात, जो खाना तुमने खाया, क्या साबित कर सकते हो कि कभी रसूलुल्लाह ने यह खाया है? तुमने कपड़ा जो पहना है, क्या साबित करते हो कि ऐसा कपड़ा रसूलुल्लाह ने कभी पहना है? जिस घर में तुम रुके हुए हो, घर में ठहरे हुए हो, जिस घर में तुम्हारा कयाम चल रहा है, कभी साबित कर सकते हो कि ऐसे घर में कभी रसूलुल्लाह ठहरे हैं? जिस बिस्तर पे तुम आराम से सो रहे हो, कभी साबित कर सकते हो कि रसूलुल्लाह ने ऐसा बिस्तर इस्तेमाल किया है? है कोई दलील? लाओ पेश करो कोई दलील हो तो। कोई दलील नहीं है।
जब अपने अमल की बात आ जाए तो यहां दलील की जरूरत ही नहीं है, लेकिन जब नबी के मीलाद की बात आ जाए, नबी के मीलाद क्या जो है जश्न की बात आ जाए तो अब आपको दलील चाहिए। यह कैसा इंसाफ हुआ? हजरात कह दो उनसे कि ऐ दलील के नाम पर मीलाद से बचने वालों, मीलाद मनाना सबके बस की बात नहीं है, और मैं तो कहूंगा खुसूसियत के साथ मीलाद मनाना कंजूसों का काम नहीं, दिलवालों का काम है, बखीलों का नहीं बल्कि अल्लाह के रसूल से मोहब्बत रखने वालों का काम है। बुजुर्गों और दोस्तों, सहाबा इकराम की मुकद्दस जात तमाम कयामत तक के मुसलमानों के लिए बेहतरीन नमूना है, बेहतरीन नमूना है। और खुद मेरे आका ने हुक्म दिया है कि मेरे किसी सहाबी की तुम इत्तेबा पैरवी करो, कामयाब हो जाओ। हुक्म दिया है ना सरकार। अब आप देखें, जब मेरे आका नबी पाक अलैहिस्सलाम मक्का से हिजरत फरमाकर मदीना शरीफ तशरीफ लाए, तो मदीना पहुंचने से पहले ही सरकार के आमद की खबर फैल गई, अहले मदीना को मिल गई। और आज जो ये मदीना मदीना मुनव्वरा है, ये मदीना मुनव्वरा ना था, ये तो यसरब था। क्या था? यसरब। मेरे आका की हिजरत से पहले का नाम यसरब है, और यसरब के माना आप जब देखोगे तो पता चलेगा बीमारियों की जगह, तकलीफ की जगह, है सांप और बिच्छुओं की जगह, इस जगह को यसरब कहते थे कि यहां पर पानी की किल्लत, यहां पर अनाज की किल्लत, यहां पर वबाई अमराज बहुत जल्दी फैल जाते थे, सांप बिच्छुओं की कसरत हुआ करती थी। जो कल तक मेरे आका के आने से पहले तक जो मकाम तकलीफ का था, जो यसरब कहलाता था, मेरे आका के कदमों की बरकत से वो मदीना मुनव्वरा बन गया। जो तकलीफ की जगह थी वो राहत और सुकून की जगह हो गई। हज़रात मुहतरम, जितने हुज्जाज चाहे वो हज को जाएं या उमरा को जाएं, पूछ लेना उनसे ज्यादा सुकून कहां मिलता है, ज्यादा सुकून कहां दिखता है, तो फौरन जबान पर नाम आएगा मदीना शहर में दिखता है, आका के दरबार में दिखता है। हाय हाय हाय, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दोस्तों और बुजुर्गों, इसीलिए तो आला हजरत फरमा रहे मदीने के खित्ते खुदा तुझको रखे, मदीने के खित्ते खुदा तुझको रखे, गरीबों फकीरों के ठहराने वाले। लोग कहते हैं एक दिन के अंदर खाना मक्के में खराब हो जाता है, और तीन दिन भी हो जाए मदीने में खाना खराब नहीं होता है। अल्लाहु अकबर। हजरात मोहतरम, के मक्के में खुदा का जलाल है तो मदीने में मुस्तफा का जमाल है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बुजुर्गों और दोस्तों, तो वो जगह जो कल तक तकलीफ की जगह थी वो राहत की जगह बन गई, जो कल तक बीमारियों की जगह थी वो खाके शिफा की जगह बन गई। तो मेरे आका नबी अकरम अलैहि सलातु व तस्लीम जब मक्का से हिजरत फरमा कर मदीना शहर तशरीफ लाए, तो मदीना के सहाबा इकराम को आमद से पहले ही खबर लग गई थी, और सारे मदीना शहर को सहाबा इकराम ने दुल्हन की तरह सजा दिया कि सरकार आ रहे हैं। अगर झूठ है, गलत है, तो तेरी जो सजा होगी मैं कबूल करूंगा, और अगर सही है तो मैं कोई सजा नहीं दूंगा, बस चुपके से तौबा कर ले और नारा लगा दे, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, मैं और कुछ नहीं चाहता। मान ले कि नबी की मिलाद हक है, नबी की मिलाद मनाना चाहिए। हजरात, सारे मदीना शहर को दुल्हन की तरह सजा दिया गया।
जिस तरह से उस वक्त इंतजाम हो सकता था उन गरीबों ने इंतजाम कर दिया। हाय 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 सुभान अल्लाह। और उसके बाद सरकार की आमद की खबर पर इस कदर बेचैन है कि सरापा इंतजार बनकर इंतजार कर रहे हैं। कोई टीलों पे चढ़ के देख रहा है, कोई दरख्तों पे चढ़ के देख रहा है, कोई मकानों की छत पे चढ़ के देख रहा है कि सरकार कहां से तशरीफ ला रहे हैं, सरकार कहां से तशरीफ ला रहे हैं, सरकार किस रास्ते से तशरीफ ला रहे हैं। दोस्तों और बुजुर्गों, ये सरकार मदीने के करीब आ गए, उस मकाम पर आ गए जहां पर आज मस्जिद कुबा बनी हुई है, अल्लाह अकबर। तो सहाबा इकराम को यह खबर पहुंच गई कि सरकार मदीने के मुसाफात में दाखिल हो गए हैं और उस मकाम पर है जिस जगह पर आज मस्जिद कुबा तामीर है। तो सहाबा इकराम दौड़कर वहां पहुंच गए, सहाबा इकराम दौड़कर वहां पहुंच गए तो क्या देखा कि सरकार वहां मौजूद है और सरकार मस्जिद कुबा की तामीर फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सबसे पहली मस्जिद जो मेरे सरकार ने तामीर फरमाई है वो मस्जिद कुबा है, जो आज भी मदीने तय्यबा में मौजूद है। उस मस्जिद की जब तामीर मुकम्मल हो गई तो सहाबा इकराम ने सरकार को ऊंटनी पर बिठाया और सरकार के आगे दो रोया सफ बनाकर जुलूस की शक्ल में सरकार को मदीने में लेकर आए। देख रहे हैं आप, सहाबा इकराम ही के अमल से हमें कितना सबूत मिल रहा है कि नबी की आमद पर सजाना, नबी की आमद पर सजाना, अपने मोहल्लों को सजाना, यह सहाबा की सुन्नत है। सरकार की आमद पर सरकार को जुलूस के साथ मदीने में लाना, यह भी सहाबा की सुन्नत है। पूछते ना, यह सजाने की दलील कहां है, यह जुलूस की दलील कहां है? सब है, देखने वाली निगाह चाहिए। सब है अल्हम्दुलिल्लाह, देखने वाली निगाह चाहिए। और तुम्हारे पास वो निगाह नहीं है कि तुम्हारी निगाह पर बुग्ज़ो हसद का चश्मा लगा हुआ है, ये चश्मा निकालो, बरेली का सुरमा लगाओ, फिर हकीकत समझ में आएगी, दलील समझ में आएगी, हकीकत समझ में आएगी। बहरहाल दोस्तों और बुजुर्गों, सरकार को ऊंटनी पर बिठाकर दो रोया सब बनाकर सरकार को मदीने में लेकर आ रहे हैं। तो सरकार का इस्तकबाल किस तरह से हो रहा है, देखिए आप। सरकार के ननिहाल का जो कबीला है, बनू नज्जार जिसका नाम है, उस कबीले की छोटी छोटी लड़कियां सरकार की आमद पर यूं तराना पड़ रही हैं, तलाल बदरु अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब शुक्रु अलैना मा दआ लिल्लाही दाई। ये वहां पढ़ा गया था, 14 सदियां पहले पढ़ा गया था, आज तक पढ़ा जा रहा है। तलाल बदरु अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब शुक्रु अलैना मा दआ लिल्लाही दाई का मतलब यह है मुसलमानों, कि वो बच्चियां कह रही हैं कि हम पर 14वीं रात का चांद तुलू हो गया, वदा की घाटियों से, वो घाटी जहां से हम मेहमानों को विदा करते थे, ये मेहमान वहां से तशरीफ ला रहा है, कि हम पर अल्लाह का शुक्र अदा करना वाजिब है उस वक्त तक जब तक कि अल्लाह से दुआ मांगने वाले दुनिया में बाकी हैं। طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي। हज़रात मुहतरम, सरकार के ननिहाल की वो लड़कियां सरकार का इस्तकबाल कर रही हैं, सरकार के लिए तराना पढ़ रही हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरात, सरकार का इस्तकबाल हो गया बड़े एहतमाम के साथ। उसके बाद हर सहाबी की यह तमन्ना है कि सरकार मेरे मकान में ठहरे,
सरकार मेरे मकान पर कयाम करे। तो मेरे आका ने फरमाया सहाबा से, मेरी ऊंटनी को छोड़ दो, मेरी ऊंटनी अल्लाह के हुक्म पर पाबंद है, मैं जिसके घर पर रुकने वाला हूं उसके घर पर मेरी ऊंटनी बैठ जाएगी। हाय हाय हाय, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरात, सहाबा इकराम के मकान हैं, ऊंटनी ने चक्कर लगाना शुरू किया, अब जिसका घर आने जा रहा है दिल की धड़कनें तेज हो रही हैं, दिल में उमंगें पैदा हो रही हैं कि काश मेरा घर निकल जाए, काश मेरा घर हो जाए, काश मेरा घर हो जाए। आह सुभान अल्लाह, हर आशिक की यही तड़प होती है, हर आशिक की यही तमन्ना होती है। तभी तो कहा कहने वालों ने कि सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह। हर आशिक की तड़प तमन्ना यही है कि आका मेरे घर में आ जाए तो मेरा घर बुकाए नूर बन जाए, जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाए। बुजुर्गों और दोस्तों, लेकिन अल्लाह के हुक्म पर वो नाका, वो ऊंटनी पाबंद है तो जाकर बैठ गई कहां? हजरत सईदना अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु के मकान पर। अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु के मकान पर वो जाकर बैठ गई और हजरत अबू अय्यूब पर एक रिक्कत तारी हो गई। जब लकी ड्रॉ का कूपन निकलता आपके नाम का तो कैसी खुशी होती? वो लकी ड्रॉ कूपन में एक मिक्सर ग्राइंडर है, वो लकी ड्रॉ कूपन में एक जो है इस्तरी है, साइकिल है, हीरो होंडा मोटरसाइकिल है, तो खुशी का ये हाल है आ हा हा कि उसको बयान नहीं किया जा सकता, अल्फाज नहीं दिए जा सकते। तो अब सोचो हजरत अबू अय्यूब अंसारी की खुशी का अंदाजा और ठिकाना कौन लगा सकता है कि सरकार की ऊंटनी उनके चौखट पर जाकर बैठी है। हजरत मुहतरम, हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु नाका की तरफ यानी ऊंटनी की तरफ पहुंचे और क्या कर रहे हैं? ऊंटनी को चूम रहे हैं, ऊंटनी को चूम रहे हैं सरकार की। अब सवाल, ए अबू अय्यूब अंसारी, सहाबी रसूल, सबसे ज्यादा कुरान पर अमल आप लोगों ने किया है, सबसे पहले कुरान के हुक्म आप लोगों ने जाने हैं, मुझे बता दो रसूलुल्लाह की ऊंटनी को चूमने का सबूत कहां से मिल गया? सरकार की ऊंटनी को चूमने का सबूत कहां से मिल गया? कुरान की कौन सी आयत में लिखा है? कौन सी आयत में लिखा है? दलील कहां है? क्या रसूलुल्लाह ने फरमाया? रसूलुल्लाह की अहादीस पर भी आप ही लोग अमल करते हैं सबसे ज्यादा। आप हमें जवाब दें ए अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु, आप मुसलमानों के मुख्तदा हैं, रहबर और रहनुमा हैं, आप बताएं कि आपका यह अमल कुरान की किस आयत से साबित है या किस हदीस से रसूल से साबित है? कहां रब तबारक व ताला ने फरमाया है अलहम के अलिफ लाम से लेकर वन्नास की सीन तक 6666 आयतें, 114 सूरतें सारी छान लो, एक पारे से लेकर 30 पारे तक सारी आयतें टटोल लो, कहीं पर ऐसी आयत नजर ना आएगी जहां रब ने यह हुक्म दिया हो कि मेरे महबूब की ऊंटनी को तुम बोसा लेना या तुम सिहाय सित्ता की सारी हदीसें उलट फेर कर लो, कहीं पर कोई ऐसी हदीस ना मिलेगी कि रसूल ने हुक्म दिया हो कि मेरी ऊंटनी दरवाजे पर बैठ जाए तो उसको चूम लेना। ए सहाबी रसूल, आपका यह अमल किस रोशनी में हो रहा है? ना कुरान की रोशनी में, ना हदीस की रोशनी में, तो दलील कहां है? तो अबू अय्यूब अंसारी ने यह आलम जो है तसव्वुर में जवाब दिया, ए उवैस रजा, कान खोल के सुन, कुछ काम वो होते हैं जिन्हें करने का हुक्म नहीं दिया जाता है,
बना लेती है। मोहब्बत ने करा लिया तो क्या रसूलुल्लाह ने फतवा लगाया, कहा शिर्क किया तुमने मेरी ऊंटनी को चूमकर? हे सुभान अल्लाह। बुजुर्गों और दोस्तों, बहरहाल वक्त इतना नहीं कि और मैं मजीद तफसीलात में जाऊं, बस एक अदबन दरखास्त तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों से मैं करना चाहता हूं, वो ये है कि नबी की मिलाद मनाओ तो अदब और एहतराम के साथ मनाओ। ये बात खसूसियत के साथ इसलिए कह रहा हूं कि कुछ सालों से ये देखने में आ रहा है जहां मिलाद मनाई जा रही है वहां पर खुराफात को भी शामिल कर लिया गया है, मसलन डीजे का इस्तेमाल या ऐसी जिक्र वाली नातें जो म्यूजिक की तरह है, ऐसी नातें बजाकर उस पर थिरकना, नाचना, कमर मटकाना और झंडे लेकर जो है उसे फहराना, या फिर अरश का इस्तेमाल, पटाखे जलाना, चीखो पुकार करना, आवारागर्दी करना, ओबाशी करना, ये अजरुए शरा हराम है, गलत है, गुनाह का जरिया है, इससे बचो। मिलादुन नबी इंटरटेनमेंट के लिए नहीं है, बात समझ में आई? तो जो लोग मिलाद के नाम पर आज इंटरटेनमेंट करना चाहते हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूं खुदारा ऐसा काम ना करो, क्योंकि खुशी और गम कोई मौका हो शरई हुदूद बना दिए गए, बाउंड्रीज शरीयत की लगा दी गई हैं। अब इन बाउंड्रीज को जो फलांगेगा वो जहन्नम में जाएगा सीधा, बस समझ में आ गई? आपका मकसद है कि आप नबी की आमद की खुशी मनाएं, तो मैं खुशी मनाने से रोक नहीं रहा हूं, बस इतना कह रहा हूं कि शरीयत का पासो लिहाज रखिए। खुशी के नाम पर ऐसी हरकत, ऐसा काम ना करिए जिसका हुक्म शरीयत ने नहीं रखा हो। बैंड बाजा बजाना, मरफा बजाना, ये मरफा इसको लोग समझते हैं ये इस्लामी बाजा है, क्या समझते हैं इसको? इस्लामी बाजा है। चलिए अगर आपकी तहकीक है कि ये इस्लामी बाजा है, लेकिन उस इस्लामी बाजे पर कौन सी इस्लामी धुन बज रही है ये बताओ पहले। उस इस्लामी बाजे पर, उस अरबी बाजे पर हिंदुस्तानी गानों की धुनें बज रही है ना, तो ये क्या जायज हो गया? क्या ये सही हो गया इसका इस्तेमाल? माअज़ल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। मुसलमानों बचो इन तमाम कामों से, बचो इन खुराफाती कामों से, और आलम इस्लाम को ईद मिलाद की मुबारकबाद दो तो उसमें तुम अपनी तशहीर मत कर लो। ये भी एक बहुत चल पड़ा है सिलसिला, पैगाम छोटा फोटो बड़ी, क्या बोल दो हम लगाए, क्या है ये, किसको दिखाना चाहते हो? जमाने को दिखाओगे तो जमाना वाहवा करेगा, लेकिन नेकी सवाब क्या जमाना दे पाएगा? नेकी सवाब तो अल्लाह और उसके रसूल से मिलेगा ना, तो फिर उनको राजी करने के लिए काम करो, दुनिया को राजी करने के लिए मत करो। पैगाम दो तो बगैर फोटो वाला दो। सरकार ने तो फरमा दिया है, हदीस पाक है, ला तदखुलुल मलाइकत बैतन फीही कलबुन औ तस्वीरुन औ जुनुबुन कमा قال النبي عليه السلام, उस घर में अल्लाह के फरिश्ते दाखिल नहीं होते जिस घर में कुत्ता हो, तस्वीर हो जानदार की, या कोई ऐसा शख्स जिस पर गुसल करना जरूरी हो, वो किसी घर में ठहरे रहे, वहां पर रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते। रसूलुल्लाह ने तस्वीरों को मिटाने का हुक्म दिया और तुम तस्वीरों को बढ़ाने का काम कर रहे हो। जब खाने काबा की दीवार पर हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल दोनों की तस्वीर लगी थी, जमाने जाहिलियत से लगी थी, और वो इमेजिनरी तस्वीर थी, कौन सी थी? तसव्वुर, ख्याल वाली, इमेजिन की हुई, हकीकी तस्वीर नहीं थी, लेकिन लोग सही मानते थे उसको। लेकिन जब मेरे सरकार
فاتح مکہ بن کر جب کعبۃ اللہ میں داخل ہوئے تو پہلا کام کیا کروایا؟ اس تصویر کو دھلوایا. کہا کعبۃ اللہ پہ سے یہ دونوں تصویریں مٹاؤ, زمزم سے دھو اس کو. آب زمزم سے دھویا گیا ان تصویروں کو, اور اس کے باوجود بھی کچھ ہلکے ہلکے آثار نظر آ رہے تھے, تو سرکار نے زعفران بھگو کر ان کے اوپر مل دیا تاکہ پوری طرح سے وہ چھپ جائیں, پوری طرح سے اس کے آثار ختم ہو جائیں. اب بتاؤ مجھے, رسول اللہ نے تصویریں مٹانے کا کام کیا اور تم تصویر بڑھانے کا کام کر رہے ہو. بچوں, اس سے مسلمانوں, تصویریں لگا کر شعبت بازی نہ کرو, دکھاوے کے کام نہ کرو, اللہ رسول کو راضی کرنے کا کام کرو, اور یہ سچی نیت رکھو کہ اللہ ہمیں مالا مال فرمائے گا تو انشاءاللہ اللہ اپنے فضل و کرم سے مالا مال فرمائے گا. انشاءاللہ جو باتیں رہ گئی ہیں وہ آئندہ جمعہ میں آپ کے سامنے لائی جائیں گی. اللہ پاک سے دعا ہے کہ مولا کریم ہم سب کو ادب احترام کے ساتھ نبی کا میلاد منانے کی توفیق رفیق عطا فرما, اور مولا ہمیں دکھاوے سے بچا, ہمیں ریاکاری سے بچا, اور مولا اخلاص نیت کے ساتھ سچے دل سے ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق ونور عشی سیدنا محمد وبارک وسلم برحمتک یا رحم الراحمین, والحمد للہ رب العالمین. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, واشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. برادران اسلام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.